भारत का सबसे बड़ा किला राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित इस किले पर तीन भयंकर युद्ध होते हैं और तीन ही जौहर होते हैं पहला जौहर 1303 सौ ईस्वी में हुआ जब अलाउद्दीन खिलजी ने इस किले पर हमला किया रानी पद्मिनी के नेतृत्व में लगभग सोलह हजार महिलाओं ने अपनी अस्मिता की रक्षा के लिए जौहर किया यह बलिदान इतिहास में अमर हो गया दूसरा जौहर पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी में हुआ जब गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने चित्तौड़ पर चढ़ाई की राणा सांगा की पत्नी रानी कर्णावती ने किले की रक्षा का नेतृत्व किया इस बार तेरह हजार महिलाओं ने जौहर कर यह संदेश दिया कि सम्मान से बड़ा कुछ नहीं तीसरा और सबसे भयंकर युद्ध पंद्रह सौ सड़सठ ईसवी में अकबर ने किया राणा उदय सिंह ने किले को छोड़ दिया लेकिन सेनापति जयमल और पत्ता ने किले की रक्षा की उन्होंने वीरता से लड़ते हुए अपने प्राण त्यागे उस समय फूल कंबर के नेतृत्व में सात हजार महिलाओं ने अंतिम जौहर किया तीन युद्ध तीन जौहर हजारों बलित्दीन खिलजी पदारे आकवन कर তো ষোলো হাজার যত দাসী সমস্ত সোজার চিত্তরে ষোলো হাজার মেখানেই জোহর নিয়েছিল যে টোটাল একটা বিশাল বড়ো আগুন সেখানটাকে নিজেকে দিয়ে এটা হচ্ছে সেই জোহর দিন খিলজি যখন পদ্মীকে পাওয়ার জন্য এই চিত্তরগড় কেল্লা আকন করেছিল এটা সেই জহর কোনটা আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আর এটা চিত্তর ঘর কেল্লা রাজস্থান